ये कहानी कुछ जानी पहचानी लगती है कि ये कहानी कुछ जानी पहचानी लगती है, ये लड़की मुझे मुझसे ही अनजानी लगती है। ये कहानी कुछ जानी पहचानी लगती है, ये लड़की मुझे मुझसे ही अनजानी लगती है। वो राधा तो उस कृष्ण की, ये लड़की मुझे किसी गैर की दीवानी लगती है। वो राधा तो उस कृष्ण की, ये लड़की मुझे किसी गैर की दीवानी लगती है। कृष्ण के छोड़ देने के बाद राधा मुझे सयानी लगती है, यानी कि समझदार। राधा मुझे सयानी लगती है, इस बार दीवाना होने की उस काना की बारी लगती है। कि अगला शेर सुनिएगा कि ये कोई प्रेम नहीं, ये एक वीर कहानी है। ये कोई प्रेम नहीं, ये एक वीर कहानी है, देश के नाम लिखी उसने अपनी जवानी है। कि ये कोई प्रेम नहीं, ये एक वीर कहानी है, देश के नाम लिखी उसने अपनी जवानी है। हंसते हंसते दी उसने हर कुर्बानी है, हंसते हंसते दी उसने हर कुर्बानी है। फिर एक खत लिखा है माँ को उसने, फिर एक खत लिखा है माँ को उसने, माँ यहाँ सब ठीक है और बेबे तू कैसी है। माँ यहाँ सब ठीक है और बेबे तू कैसी है। लिखते लिखते आँख मेरी भर आई है, लिखते लिखते आँख मेरी भर आई है। और जब खत मिलेगा माँ तुझे, जब तक मौत मैंने गले लगाई है। जब तक खत मिलेगा माँ तुझे, जब तक मौत मैंने गले लगाई है। और उसे चाहे ना अब कोई याद रखे, हमें तो उसी की तरह इस देश पर जान मिटानी है। खुशी खुशी झूल गया फांसी के फंदे पर वो, ये उसी सही सरदार भगत सिंह की कहानी है। कि कभी बाबू बाबू कहकर बुलाने वाली अब मुझे मेरे नाम से बुलाया करती है। कि कभी बाबू बाबू कहकर बुलाने वाली अब मुझे मेरे नाम से बुलाया करती है। यही बात है वो जो मुझे सबसे ज़्यादा रुलाया करती है, यही बात है वो जो मुझे सबसे ज़्यादा रुलाया करती है। उस खुदा की जगह इस जुबा पर नाम तुम्हारा आता है, कि उस खुदा की जगह इस जुबा पर नाम तुम्हारा आता है। और जो नीला पसंद उसे वो आज भी मुझे भाता है, जो नीला पसंद उसे वो आज भी मुझे भाता है। और इश्क मुझ पागल को शायर ऐसे बनाता है, इश्क मुझ पागल को शायर ऐसे बनाता है। हर किसी की पायल का शोर हमें अपना इश्क नज़र आता है। कि एक पुरानी फिक्र है कि भाई थोड़ा गौर फरमाइएगा, कि भूल कर भी अपना इश्क किसी को जताना मत, कि भूल कर भी अपना इश्क किसी को जताना मत। दिल में छुपा प्यार कभी किसी को दिखाना मत, कभी किसी को यूं अपने लिए पागल बनाना मत। किसी की हंसती हुई आंखों को तुम रुलाना मत, किसी की हंसती हुई आंखों को तुम रुलाना मत। उन इश्क की बदनाम गलियों में तुम जाना मत, उन इश्क की बदनाम गलियों में तुम जाना मत। मैं तुम पर बेइंतहा मरती हूँ, मैं तुम पर बेइंतहा मरती हूँ, उसकी प्यारी प्यारी बातों में तुम आना मत। कि मैं तुम पर बेइंतहा मरती हूँ, उसकी प्यारी प्यारी बातों में तुम आना मत। कभी किसी को पागलों की तरह चाहना मत, भर्द सर्दियों में अपने सीने से किसी को लगाना मत। जो आना हो अगर मेरी ज़िंदगी में तो फिर मुझे छोड़कर कभी जाना मत। कि सब फिजूल है इस मोहब्बत के भी कुछ उसूल हैं, कि सब फिजूल है इस मोहब्बत के भी कुछ उसूल हैं। तेरे इश्क का मुझ पे चढ़ा ऐसा फितूर है, तेरे इश्क का मुझ पे चढ़ा ऐसा फितूर है। तुम कहो सारी गलती तुम्हारी थी, जी हाँ मुझे कबूल है। तुम कहो सारी गलती तुम्हारी थी, जी हाँ मुझे कबूल है। अब चाहे हो जाएं हम तेरे इश्क में पागल, इस पागल होने में बड़ा सुकून है। मेरी मोहब्बत सच्ची थी, मेरा शायर होना इस बात का सबूत है। कि मेरे शेर कोई भी इस बात का बुरा नहीं मानेगा, कि थोड़ा सुनिएगा। कि उसने मुझसे जैसे तैसे बात छुपाई है, उसने मुझसे जैसे तैसे बात छुपाई है। और सही तो कहा है किसी ने, सच्ची मोहब्बत कब किसी को रास आई है। और सही तो कहा है किसी ने, सच्ची मोहब्बत कब किसी को रास आई है। और जो तेरी फितरत में थी वो औकात तूने दिखाई है, जो तेरी फितरत में थी वो औकात तूने दिखाई है। और पापा की परी आज किसी और से मिलकर आई है। कि देखिएगा एक शेर सुनिएगा। एक मोहतरमा कहती है हमें बहुत इश्क है, वो मतलब अब उनके लिए एक वो है कि तुम चाहे अब कितना भी चीख लो, कि चाहे अब तुम कितना भी चीख लो, जाओ मोहतरमा पहले इश्क करना सीख लो। कि तुम चाहे अब कितना भी चीख लो, जाओ मोहतरमा पहले इश्क करना सीख लो। रहकर साथ मेरे तुम मेरा हाथ पकड़ना सीख लो, रहकर साथ मेरे तुम इश्क करना सीख लो। और पता ना चले कभी मम्मी पापा को,
पता ना चले कभी मम्मी पापा को, सबसे छुप छुपा कर मुझसे बात करना सीख लो। सबसे छुप छुपा कर तुम बात करना सीख लो। जाओ मोहतरमा, पहले इश्क करना सीख लो। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।